कभी ऐसा भी हो सूरज छुट्टी पे हो, घड़ी के कांटे मुट्ठी में हो, इन लंबी लिमो फुल ऑन मस्ती भी हो, साथ में हॉट ब्यूटी भी हो, और स्पीकर का वॉल्यूम 1000 होना चाहिए। हफ्ते में 4 शनिवार होने चाहिए, हफ्ते में 4 शनिवार होने चाहिए। कभी ऐसा भी हो सूरज छुट्टी पे हो, घड़ी के कांटे मुट्ठी में हो, इन लंबी लिमो फुल ऑन मस्ती भी हो, साथ में हॉट ब्यूटी भी हो, और स्पीकर का वॉल्यूम 1000 होना चाहिए।